वाकई में यार एक मोबाइल फ़ोन रिपेयरर की ज़िंदगी किसी डॉक्टर से कम नहीं होती है। जिस तरह हमारी बॉडी को डिज़ाइन किया गया है कि उसके अंदर बहुत सारे नस हैं और हमारी बॉडी फंक्शन कैसे करती है, तो उस तरह से एक मदरबोर्ड को डिज़ाइन किया गया है फ़ोन के, जिसके अंदर बहुत सारी नस हैं बारीक बारीक। देखो स्क्रैच करके यहाँ पे हमें एक एक नस देखने को मिल रहा है। अब इसको क्या करेंगे कि जंपरिंग करेंगे, तो ये बिल्कुल एक डॉक्टर वाली फीलिंग आती है सब काम करने में। बाकी आप लोग का क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आप लोग मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग करते हैं डिफरेंट डिफरेंट या और अपडेटेड